अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है उमैर और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रिकल माइंड। आज मैं आपके पास एक नहायत ही यूनिक किस्म की वीडियो लेकर आया हूँ। ज़्यादातर केसेस में यह होता है कि जो स्पिनर मशीन है, स्पिनर मोटर है, वो जब घूमती है तो वो एक अजीब किस्म की आवाज़ निकालती है और समझ नहीं आ रही होती कि ये किस चीज़ की आवाज़ है। तो ज़्यादातर यह होता है कि इसकी सील का मसला भी आता है और ब्रेक भी अक्सर साथ में टच हो रही होती है, यानी कि घूमते वक्त ब्रेक साथ टच होती है, जिसकी वजह से रगड़ की आवाज़ आती है। तो अभी हम इस मशीन को चलाते हैं, ऑन करते हैं, आपको आवाज़ सुनाते हैं। तो आपने देखा कि इसकी बहुत ज़्यादा आवाज़ है। मैंने इसकी ब्रेक्स वगैरह भी देख ली है, ब्रेक भी इसकी अलग है और बाकी ये साइडों पे ज़्यादा जा भी नहीं रहा। इसका मतलब यह होता है कि मतलब इसकी ब्रेक भी ठीक है और सील भी ठीक है। इसमें यह भी हो सकता है कि इसकी सील ख़राब हो और ब्रेक भी टच हो, लेकिन इस केस में जो मेरा अंदाज़ा है वो ये है कि जो ये जो छन्ना लगा हुआ है जिसमें हम कपड़े डालते हैं वो और जो बुश है उसके बीच में जो बुश घूमता है तो वो बहुत ज़्यादा खुश्क होने की वजह से है और इसमें बाज़ औक़ात कोई कपड़ा भी फंस जाता है, कोई जुराबा, कोई और चीज़, यानी इस तरह के कोई ना कोई टुकड़े छोटे कपड़े के फंस जाते हैं जिसकी वजह से ये आवाज़ निकालती है। तो हम इसको खोलते हैं और हम सबसे पहले इसमें हाथ अंदर डाल के चेक करेंगे इसमें कोई कपड़ा है कि नहीं। आप वीडियो के साथ जुड़े रहिए, इंशाल्लाह आपको नहायत ही ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि हम उन यूट्यूबर्स की तरह नहीं हैं जो वीडियो को लंबा करके और आखिर में जो है वो वजह बताते हैं। हम साथ साथ लेकर चलते हैं ताकि आपका और हमारा टाइम ज़ाया ना हो। तो दोस्तों ये मैं खोल चुका हूँ इसको, ये सारे पेच इधर के जो है ये हेड वगैरह सारे पेच खोले हैं मैंने। इसको भी हमें खोलना चाहिए, लेकिन यहाँ पर इसके जो पेच हैं वो बहुत ज़्यादा फ़्लैट हो गए हैं। ये वाले भी फ़्लैट थे लेकिन ये फिर भी कम थे, लेकिन ये वाले जो पेच हैं ये बहुत ज़्यादा जंग लगने के बाद ये जो है अब इसमें सुराख करके खोलना पड़ेगा। लेकिन मेरा काम चल जाएगा इसलिए क्योंकि मैंने ये फ्रंट ऊपर करके इसमें आराम से हाथ आपका अंदर जा सकता है। तो मैंने इसमें चेक कर लिया, इसमें किसी किस्म का कपड़ा वगैरह नहीं फंसा हुआ। तो इसमें सिंपल जो है या तो आप ग्रीस अगर लगा सकते हैं शाफ्ट पे तो वो भी बेहतर है, अगर वो मुश्किल है तो ये जो डंकी पम्प का ऑयल होता है, मोबिल, आपके पास कोई भी साफ़ सा कोई मोबिल पड़ा हुआ है तो आप किसी तरीके से उसकी शाफ्ट पर डालेंगे जो कि अंदर बुश के अंदर चला जाएगा, ख़ुद ब खुद नीचे जाएगा और इंशाल्लाह ये मसला हल हो जाएगा। अभी मैं इसको इसके अंदर डालता हूँ। मैं अकेला हूँ, वीडियो जो है वो मैं पूरी नहीं बना सकता हूँ, वीडियो लंबी भी हो रही है। तो मैं इसको जो है इसके डालने के बाद ये आराम आराम से ये आवाज़ जैसे जैसे घूमेगा ये आवाज़ ख़त्म होती जाएगी। तो मैं इसको इसके अंदर डाल के चेक करता हूँ। दोस्तों मैंने इस पर ऑयल लगा दी, अब मैं इसको चलाता हूँ। ये देखिए इसकी आवाज़ जो है वो ख़त्म हो गई है। देखिए इसकी आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो गई है और ये जितना चलता जाएगा और स्मूथ होता जाएगा। ये अभी हमने इसको डायरेक्ट चलाया क्योंकि ये ऊपर वाला हिस्सा तो सारा हमने खोला हुआ है, तो इसलिए हमने इसको डायरेक्ट चलाया हुआ है। तो बस इसमें यही ज़्यादातर मसला आता है और इसके अलावा इसमें कोई चीज़ तब्दील नहीं हुई है। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दे ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आपको आसानी मिलती रहे। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।